हम ये बात करें कि कपड़ों पर कुछ भी लगे शरीयत पर दाग नहीं आने देंगे इंशाल्लाह। नीचे तशरीफ रखे, नीचे बैठ जाए। इसके बाद मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए हमारे अगले मुकर्रर मुफ्ती मोहम्मद उस्मान काजी कादरी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ लाए और मुस्लिम पर्सनल लॉ और हिंदुस्तान इस तनाजुर में 10 से 15 मिनट में अपनी गुफ्तगू रखें। थैंक यू। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। عزیزان گرامی, دنیا کا جو بھی مصنف ہو, دنیا کا جو بھی آتھر ہو, رائٹر ہو, جب بھی وہ کتاب لکھتا ہے تو اپنی کتاب کے آخر میں وہ ضرور لکھتا ہے کہ اگر کتاب میں کوئی غلطی ہوتا ہے, لفظش بھول چوک ہو گئی ہو, اطلاع کر دی جائے, اگلے ایڈیشن میں تصحیح کر دی جائے گی, کریکشن کر دیا جائے گا۔ لیکن عزیزان گرامی, میں آپ کو بتاتا چلوں, اللہ کا پاکیزہ کلام, اللہ کی کتاب, اللہ رب کریم نے جب اپنی کتاب کو نازل فرما دیا تو آغاز میں واضح فرما دیا, خبردار اے لوگو, میں تمہیں جو کتاب دینے جا رہا ہوں وہ کتاب ایسی ہے لا ریب فیہ, اس کتاب میں کسی طرح کا کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے۔ وہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شبہ نہیں ہے, کوئی کنٹرڈکشن نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے۔ اور یہی وہ کتاب ہے جو کتاب پوری کائنات کے لوگوں کے لیے اس کا چشمہ ہدایت ہے۔ قرآن کریم ہمارے پاس یہ وہ کتاب ہے کہ اللہ نے اس کتاب میں ہمیں ہر قانون سے آگاہ فرما دیا ہے, اسی لیے تو واضح فرمایا ولا رکھو ولا یاد الا فی کتاب المبین, کہ دنیا کی کوئی ایسی خوشگوار چیز نہیں ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں نہ ہو۔ اللہ قرآن کو تعالیٰ نے ہماری زندگی کے ہر مسائل کا حل ہمیں قرآن میں عطا فرما دیا ہے, جو احکامات ہمیں اللہ نے قرآن میں عطا فرما دیے ہیں دنیا کا کوئی بھی قانون اس کے مقابلے میں آ جائے ہم وہی قانون مانیں گے جو قانون ہمیں اللہ نے دیا ہے۔ عزیزانِ گرامی, واضح کرتا چلوں, ہندوستانی حکومت کی وہ ہماری حکومت ہے, یہ وہ ہماری حکومت ہے کہ جس نے اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر آرٹیکل نمبر 25-26 کے اندر, چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھنے والا ہو, فریڈم ٹو مینج ریلیجن افیئرز کا اختیار دیا ہے۔ وہ چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ماننے والا ہو, انہیں ان کے دھرم کے ریتی رواج انوسار جینے کا پورا ادھیکار دیا ہے۔ جی ہاں, چاہے وہ آپ کی پریکٹس ہو, چاہے آپ کے وہ بزرگوں کا پورکوں کا عمل ہو, چاہے آپ کے وہ ریتی رواج ہو, جس طرح آپ کا دھرم آپ کو تعلیم دیتا ہے, آپ کو پورا اختیار ہے کہ آپ اپنے دھرم کے انوسار جینے کا پورا حق رکھتے ہیں۔ عزیزان گرامی, میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ جب ہماری حکومت نے ہمیں ہمارے اسلام کے قوانین کے مطابق, جب ہماری حکومت نے ہمیں ہمارے مذہب کے مطابق جینے کا ادھیکار دیا ہے, ہمیں یہ فریڈم دیا ہے, تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ سوال کیوں پیدا ہو رہا ہے کہ تین طلاق دیں گے تو طلاق نہیں مانی جائے گی؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پھر یہ سوال کیوں پیدا ہو رہا ہے کہ ایک شادی کریں گے تو دوسری شادی کرنا درست نہیں ہوگا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سوال کیوں کیا جا رہا ہے کہ عورتوں کو مردوں سے کم حق دیا جا رہا ہے؟ میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اسلام میں عورتوں کو کم ادھیکار دیا جا رہا ہے؟ نبی
सही नहीं, ये आपकी गलत फहमी है, ये बिल्कुल ऐसा नहीं है। सवाल ये नहीं है, लोग कहते हैं इस्लाम औरतों को उनका अधिकार नहीं देता। अरे मैं ये कहता हूँ कि इस्लाम ने औरतों को जितना अधिकार दिया है उतना दुनिया के किसी मजहब ने नहीं दिया। मेरे पास इतना वक्त नहीं है और ना मैं एक एक बात खोलकर आपके सामने पेश करने की ताकत रखता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह फिर ये क्यों ऐसा हो रहा है? तो जवाब आता है कि जनाब जब वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है हो हर किसी के लिए एक ही कानून का ऐलान किया जाना चाहिए जिसमें किसी के हक तलफी नहीं होनी चाहिए। आज हम 70 साल बाद तकरीबन अपने कॉन्स्टिट्यूशन को बदलेंगे, तकरीबन 70 साल बाद आज यहाँ पर इस मैदान में जमा होकर इस बात पे चर्चा कर रहे हैं। अरे हमारे बुजुर्गों ने, हमारे पूर्वजों ने, अरे हमारे पहले लोगों ने इस पर खासी चर्चा की है, बहुत ज्यादा डिबेट की है, बहुत गुफ्तगू की है और इसका फैसला तो आज से 70 साल पहले हो गया था कि इस बात पर आज हम जमा हुए हैं। और वो क्या था? देखिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर जब ये आर्टिकल नंबर 35 उस वक्त का जो आर्टिकल नंबर 35 था, जो आज का मौजूदा नंबर आर्टिकल नंबर 34 है कि सिविल यूनिफॉर्म सिविल कोड कंप्लीट होना चाहिए, आज का ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड पर हम बात कर रहे हैं, उस वक्त कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर इस पर बहुत सी डिबेट हुई, बहुत से एतराजात हुए, बहुत सी गुफ्तगू हुई। उस वक्त डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर भी वहां पर मौजूद थे। जी हाँ, बहुत से लोगों ने एतराज किए। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं तमाम एतराजात आपके सामने रखूं, लेकिन मैं उनमें से चंद एतराजात और फिर अपनी गुफ्तगू को कंक्लूड करता हुआ अपनी गुफ्तगू को आगे ले जाऊंगा। जी हाँ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर उस वक्त मेंबर थे मोहम्मद इस्माइल साहब। वो मोहम्मद इस्माइल साहब वो कहते हैं, सो आई मूव दैट द फॉलोइंग प्रोविजन शुड बी एडेड टू द आर्टिकल नंबर 35 प्रोवाइडेड दैट एनी ग्रुप सेक्शन और कम्युनिटी ऑफ द पीपल शैल नॉट बी ऑब्लिगेटेड टू गिव अप इट्स ओन पर्सनल लॉ इन केस इट हैज सच अ लॉ। मोहम्मद इस्माइल साहब कहते हैं कि अगर किसी कौम के पास फैमिली मैटर्स से निपटने के लिए अगर उसके पर्सनल लॉज हैं तो उन्हें उनके पर्सनल लॉज छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाना चाहिए। मुसलमानों का ताल्लुक है, अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड वापिस कर देते हैं तो सुनिए सुनिए उनके निकाह का मामला हो, दवा का मामला हो, बस का मामला हो, विरासत का मामला हो, ये तो वो मामले हैं जो मामले बराए रात इनके धर्म से ताल्लुक रखने वाले हैं, बराए रात इनकी अल्लाह की किताब से ताल्लुक रखने वाले हैं। अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड वापिस करेंगे तो सुन लीजिए, मुसलमान वही करेगा जो अल्लाह ने हमें करने का बुरा हुक्म दिया है। अर्ज करना चाहता हूँ, बहुत सी डिबेट हुई और उसका नतीजा भी उसी वक्त हमें मिल गया। और नतीजा किसने निकाल कर दिया? वही डॉक्टर साहब जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, उन्होंने उसका हल निकाल कर दिया है। और वो क्या कहते हैं सुनिए, आप उनकी गुफ्तगू सुनिए और उसके बाद आप अंदाजा लगाइएगा उस वक्त क्या हुआ था और आज क्या हो रहा है। डॉक्टर साहब कहते हैं, माय सेकंड ऑब्जर्वेशन इज टू गिव देम एन एश्योरेंस, मैं मुसलमानों को ये यकीन दहानी कराना चाहता हूँ, ये तसल्ली देना चाहता हूँ कि सुनो, जो बनाया है यूनिफॉर्म सिविल कोड जो बनाया गया है वो किस तरीके से बनाया गया है जरा सुनो। वो कहते हैं, It does not say that after the code is framed, the state shall enforce upon all citizens validly because they are citizens. वो कहते हैं, इस कानून का मतलब ये है,
ये हक हासिल नहीं है कि वो किसी पर भी इस यूनिफॉर्म सिविल कोड को जबरदस्त नाफिज करे। यानी क्या है कि हुकूमत हम पर ये यूनिफॉर्म सिविल कोड जबरदस्ती नाफिज नहीं कर सकती। हम कहते हैं डॉक्टर बाबा साहब की बात मान लो, मान लीजिए उन्हीं का जिन्होंने कानून बनाया है वही कह रहे हैं। आगे लिखते हैं, सुनिए सुनिए, अगर हुकूमत को ये कानून नाफिज करवाना है तो उसका एक रास्ता है, उन्होंने रास्ता भी दिया। अब सुनिए वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं It is perfectly possible that the future parliament may make a provision by law of making a ruling that the court shall apply only to those who make a declaration that they are prepared to mount about it. वो कहते हैं अगर हुकूमत ये कानून नाफिज करना चाहती है तो हुकूमत ये कानून उन्हीं लोगों पर नाफिज कर सकती है कि जो लोग ये कानून को मानने के लिए तैयार है। मुसलमानों बताओ क्या ये कानून मानने के लिए तैयार है? उनके धर्म के अनुसार कृपान लगाना उनके लिए
उनका धर्म है, वो चूके कुर्बान लगाना उनके लिए उनका धर्म है, इसलिए उन्हें कुर्बान लगाने की अनुमति उन्हें एक्सेप्ट किया था इस कानून से और उन्हें इस बात की आजादी दी जाए कि कुर्बान लगाकर घूमे। अरे सुनिए सुनिए, हम ये कहते हैं अगर कुर्बान लगाकर घूमना उनका धर्म है, उनका मजहब है, उनका रिलीजन है, तो सुन लीजिए मुसलमान अपने धर्म की मजहब के अंदर आज से 1450 साल पहले से उसी कानून पर अमल करता हुआ आया है जो कानून हमें अल्लाह ने कुरान में अता फरमाया है। अगर उन्हें सुनिए, अगर उन्हें उनके धर्म का हिस्सा होने की वजह से कुर्बान लगाने की जरूरत दी जा रही है तो निकाह को भी हमारे धर्म का हिस्सा होने की वजह से हमारी प्रैक्टिस में होने की वजह से 1450 साल से हम जो इसके ऊपर अमल कर रहे हैं उसकी बुनियाद पर हमारे फैमिली मेंबर वो हमारे सपोर्ट कर दिया जाए और हमें इस बात की आजादी दी जाए कि हम उस कानून पर अमल करें जो कानून हमारा मुस्लिम मजदूर को हमें अदा करने के था। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद। सुनिए, आज हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं अल्लाह की किताब के लिए, आज हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं अल्लाह की किताब के लिए, अल्लाह के कलाम के लिए। जब जब अल्लाह की किताब को तब्दील करने की नाकाम कोशिश की जाएगी, अल्लाह के कानून को तब्दील करने की नाकाम कोशिश की जाएगी, ये मुसलमान एक आवाज में कहते हुए नजर आएंगे अल्लाह के मेरे शैतान रजीम जब तुम तू ये बोल बोली है तो आज ये तो आदमी हमारे लिए और रहा मसला इतना काम करो वो अपनी जगह उछल लगे उसकी बात नहीं करते हैं। यहाँ पर हम आपस में जाकर बैठकर वो मसाइल को तय कर लेंगे, लेकिन जब कुरान की बात आती है तो हम एक आप अल्लाह के कलाम से टकरा रहे हैं। सुन लीजिए, अल्लाह के कलाम से टकरा रहे हैं, अल्लाह की किताब से टकरा रहे हैं। तारीख गवाह है जो अल्लाह की किताब से टकराता है वो टिक नहीं पाता है। पूरे कॉन्स्टिट्यूशनल डिफरेंसेस के साथ ये बताने की बहुत काबिल अंदाज में कामयाब कोशिश की है कि हम जिस मुस्लिम रसूलुल्लाह पर इस मुल्क में अमल करने की बात कहते हैं वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक अधिकार है, आईनी हक है। और जो लोग इस मुल्क में इस कॉन्स्टिट्यूशन को बदलना चाहते हैं, जो यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करना चाहते हैं, दरअसल वो हकीकत में देशद्रोही अनासिर हैं, वो देश के गद्दार हैं जो इस मुल्क के दस्तूर को बदलना चाहते हैं। मैं मुस्लिम गुफरान साहब को मुबारकबाद देता हूँ, उन्होंने हवालों के साथ गुफ्तगु की, हम बेहवाला बात नहीं करते हैं। हमारे पास हमारे नबी ने हमको हवाले देना सिखाए, हवाले याद रखना सिखाए हैं, हम बेसरो पैर की गुफ्तगू नहीं करते। मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि कोई बात पसंद आए तो सुभान अल्लाह कहिए, अल्हम्दुलिल्लाह कहिए, तालियां मत बजाइए, ये हमारा तरीका नहीं है। हम अपने तरीके पर ही रहेंगे इंशाल्लाह। हमारी अपनी तहजीब है, हमारी अपनी शनाख्त है, हमारी अपनी आइडेंटिटी है, हमारी अपनी सभ्यता और पहचान है। हम अपनी सभ्यता और पहचान के मामले में कोई सौदा करने के लिए कतई भी इस मुल्क में तैयार नहीं है। इसलिए कि ये हमारा मुल्क, हमारा वतन है। अब हमको ये मजा आए इसी की मिट्टी में मिलना है और हमने इसको बाई चॉइस अपना वतन बनाया है। हम बाई चांस नहीं रहे हैं, हम बाई चांस इस मुल्क में नहीं रहे हैं। हमारे पास ऑप्शन था, हमने उस ऑप्शन को ठुकरा कर इस मुल्क में रहना पसंद किया है। पैदा यही हुए हैं, यही पर मरेंगे हम, पैदा यही हुए हैं, यही पर मरेंगे हम। वो और लोग थे जो कराची चले गए, इंशाअल्लाह
हमारे ये अजायम बाकी रहेंगे, हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी, हमारी आवाम तहफ्फुज़ कानून शरीयत कमेटी जिला अकोला और मुस्लिम प्रसल्ला ऑल इंडिया मुस्लिम प्रसल्ला बोर्ड की तायद करती रहेगी। मैं चाहता हूँ कि नज़्मो ज़ब्त को बाकी रखा जाए, लोग तशरीफ रखें, जो लोग खड़े हैं बिल्कुल बैठ जाए, खड़े रहने की हरगिज़ कोशिश न करें, इसलिए कि इस प्रोग्राम को हमको अपने इख्तिताम तक पूरी डिसिप्लिन के साथ चलाना है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दाएं जानिब उलमाए इकराम की एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है, जो बगैर किसी इख्तलाफ के मसले को जमात के आज आपके सामने कंधे से कंधा मिलाए हुए बैठी है। सारे इख्तलाफात अपनी जगह पर, हमारे इख्तलाफ मुफ्ती उफरान ने कहा कि हम अपने घर में हल कर लेंगे, तो उनको इजाजत नहीं देंगे कि हमारे दरवाजों में छापो। अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी खुशी की बात है। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मखदूमी हजरत मौलाना सफदर खान साहब काशमी से गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ लाएं और हम तमाम की रहनुमाई फरमाएं। لا تبديل لكلمات الله الى اخر الايه وفي مقام اخر الطلاق مرتان او تسليم للانسان الى اخر الايه معذر علماء کرام और हमारा ये जनता शरीयत के कानून के तहफ्फुज़ के बुनियाद पर यहाँ मुनाकिद किया गया है।